तो गाइज आज अपने मैं मोस्टर ट्रक को चला रहा था, तभी अचानक से सुपर कार आके उससे टकरा जाती है और बच्चा आके बोलता है इसका पावर टेस्ट करके देखते हैं। तो गाइज मैं भी सोच रहा था, फिर गाइज मैं भी एग्री हो गया, चलो गाइज इनका पावर टेस्ट करते हैं। तो गाइज मैंने जैसे ही रेसिंग की तो सुपर कार आगे निकल गई और मेरा ट्रैक्टर वहीं पे रह गया। तो गाइज मैं सोच रहा था इसका क्या करूं, तभी गाइज मेरे खुरापाती दिमाग में आइडिया आया और मैं 2 रॉकेट लेके आ गया। चलो गाइज इसको उड़ा देते हैं। तो गाइज मैंने दोनों रॉकेट जो है टेप की मदद से इसके ऊपर चिपका दी। चलो गाइज आग लगा देते हैं, लेकिन नहीं गाइज उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करोगे तभी चलाऊंगा। कर दिया, चलो ठीक है। अरे बाप रे, इस ट्रैक्टर का तो टट्टी निकल गया। 哎呦我的妈！